अरे बाप रे, ये घर क्यों हिल रहा है? लगता है भूकंप आ गया। चलो चेक करके देखता हूँ। अरे ये घर तो सच में हिल रहा है। जल्दी से दादी को जगाता हूँ। दादी दादी उठो, भूकंप आ गया। टॉमी मजाक मत कर, मुझे भी सोने दे। अरे नहीं दादी, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, सच में भूकंप आ गया। घर में से कुछ पैसे को ले लेता हूँ, काम आएगा। दादी जल्दी उठो। अरे बाप रे, भूकंप आ गया, जल्दी से निकलना पड़ेगा। टॉमी जल्दी से चल, बहुत तेज भूकंप आ गया। भागो भागो, भूकंप आ गया, भूकंप आ गया, भागो। अरे जल्दी चलो, बहुत तेज की भूकंप आ गया। अरे बाप रे, मुझसे तो चला भी नहीं जा रहा है, अब मैं क्या करूं? टॉमी तू चला जा, मैं अभी आती हूँ। टॉमी दूर चला जा टॉमी। अरे बाप रे, मेरी दादी तो अंदर ही फंस गई। दादी दादी, अब मैं आपको कहाँ ढूंढूं? दादी आप कहाँ गई? अरे मेरी दादी तो मिल ही नहीं रही है। दोस्तों, इस बेचारे टॉमी के लिए वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब कर लो ना प्लीज।